हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आज हम एक नया पीसी बिल्ड करने वाला है, गेमिंग पीसी। तो ये है तो पुराना बिल्ड, बट आज भी इसका काफ़ी दमदार इसका स्पीड है और परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है। हम राइजन 5 का सीपीयू यूज़ करने वाला है और उसके साथ V450 का जो गीगाबाइट की तरफ से आता है उसको यूज़ करेंगे। और ये एंटी स्पोर्ट्स का आपका कैबिनेट, जेब्रोनिक का ये बॉर्डरलेस मॉनिटर, जेब्रोनिक का यूपीएस और जेब्रोनिक का पावर सप्लाई यूज़ करेंगे। तो पूरा वीडियो को आप लोग देखते रहो, वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है और एंड में आप लोग देख सकते हो इसका रिज़ल्ट। तो पूरा वीडियो फर्स्ट टू लास्ट देखते रहो। तो सबसे पहले हम लोग इसका पावर सप्लाई लगाने वाला है और जो इसका पावर सप्लाई है वो 450 वाट का पावर सप्लाई है, जो कि इस बिल्ड के लिए सफिशिएंट है और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा। परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं आएगा, ठीक है। तो एक एक करके हम इसका चारों स्क्रू लगा देंगे, देन आएगा हमारा मदरबोर्ड अनबॉक्सिंग का वीडियो। तो आप लोग बहुत बार देख भी सकते हो ये वीडियो अनबॉक्सिंग का। तो गीगाबाइट का मदरबोर्ड है तो सील तो रहेगा ही, तो सील को कट कर लेते हैं। और इसके अंदर ज़्यादा कुछ रहता नहीं, दो आपका शाटा केबल रहता है, एक आयो शील्ड और कुछ पेपर वर्क्स और यूज़र मैनुअल और डीवीडी जो ड्राइवर के लिए दिया होता है। बट वो लोग आजकल यूज़ नहीं करते हैं, आजकल सब कुछ ऑनलाइन मिल जाता है, ठीक है। तो आप लोग ये भी यहाँ पर भी सील देख सकते हो। तो मदरबोर्ड को निकाल लेता हूँ मैं दोस्तों। इसका जो मेन जो अभी काम है, मदरबोर्ड बाहर निकाल लेने के बाद ये चारों स्क्रू को खोल देना है, ठीक है। सबसे पहले हमें यही काम करना होगा, क्योंकि मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये बिगिनर्स के लिए है। जो लोग फर्स्ट टाइम बिल्ड करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो है। हालांकि मैंने बहुत सारा जगह काट दिया है, बट फिर भी आप लोग वीडियो अगर पूरा देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये हमारा सीपीयू निकल गया, स्टिकर वगैरह दिया हुआ है और सीपीयू है हमारा राइजन 5 4600 सॉरी 4500, जो कि ठीक ठाक सीपीयू है। और यहाँ पे हम इसका जो सीपीयू का जो निशान रहता है एरो मार्क, उसको देख के लगाएंगे और इसको लॉक कर देंगे। देन इसका कूलर आएगा नेक्स्ट। कूलर के साथ इनबिल्ट आपका हीटसिंक पेस्ट रहता ही है, तो अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम अच्छे से अलाइन करके इसका जो चारों स्क्रू है स्क्रू को कस देंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा आएगा मदरबोर्ड को असेंबल करने की, जो कैबिनेट के ऊपर है वो प्रक्रिया। तो उससे पहले हमें जो इसका आयो शील्ड है उसको लगा देना होगा। आयो शील्ड इसका नॉर्मली आता है, क्योंकि इतना ये बजट मदरबोर्ड है, इतना हाई फाई तो है नहीं। तो ये सीपीयू का कूलर का जो फैन कनेक्टर है उसको लगाना मत भूलिएगा।
और ये हमारा रैम है, 8 GB का स्टिक है, एक कॉर्सर का वेंजेंस। इस बिल्ड के लिए फ़िलहाल तो 8 GB से कम चलाना होगा, बाद में आप 8 GB और एक लेके इसको बिल्ड को डुअल चैनल करके स्पीड और बढ़ा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम जो मदरबोर्ड है उसको असेंबल करने शुरू कर दे रहे हैं। उसको सही से अलाइन करके इसका जो नट वगैरह है उसको स्क्रू वगैरह सारे कस देंगे। देन जितना भी कनेक्टर है, पावर कनेक्टर, USB कनेक्टर, फ़ोन पैनल का जो ऑडियो कनेक्टर है सब लगा देंगे हम। और नेक्स्ट हम स्टोरेज के लिए क्रूशियल का 256 GB SSD यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए 256 GB एनफ रहेगा। बाकी स्टोरेज के लिए हम यूज़ करेंगे। और ये रही फाइनल बिल्ड हमारा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और साथ ही साथ आपका जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना है। तो वीडियो कैसा लगे कमेंट में ज़रूर पूछिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।